फ्रेंड्स, मैं सुमित रोशन SRS ऑटोमोबाइल पटना बिहार से। आज हमारे पास एक ऑल्टो आई है। उसका स्टीयरिंग रिपेयर करना है। कस्टमर बोल रहे थे कि कहीं वो और काम करवाए थे और उनका स्टीयरिंग में प्रॉब्लम रह गया था। वो बोल रहे थे शायद कि स्टीयरिंग वो चेंज करवाए थे, लेकिन हम लोग खोले तो ऐसा लग नहीं रहा है कि स्टीयरिंग चेंज किया हुआ है। वो उसी को रिपेयर करके लगाया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इसका रिपेयरिंग का प्रोसेस। वैसे ये स्टीयरिंग चेंज करने लायक है क्योंकि इसका रैक में भी रस्टिंग आ गया है। तो रैक रस्टिंग होने के बाद ये स्टीयरिंग को चेंज करना पड़ता है, लेकिन कस्टमर का क्या कहना है कि नहीं, अभी मेरा बजट कम है, इस बार अगला बार देखा जाएगा। सर रैक बुश है ना, ये रैक बुश। ठीक है, रैक बुश ठीक है ना। पूरा सस्पेंशन का काम पीछे का ज़्यादा टाइट मत करना, तो स्टीयरिंग टाइट हो जाएगा। हल्का ही टाइट रखना। तो फ्रेंड्स, ये स्टीयरिंग रिपेयर हो गया है और गाड़ी में फिटिंग हो गया है। अभी तो कोई इशू नहीं है क्योंकि ये ज़्यादा दिन चलेगा नहीं, क्योंकि स्टीयरिंग में के रैक में रस्टिंग था। अगर स्टीयरिंग के रैक में रस्टिंग नहीं होता तो फिर ये इसका लाइफ अच्छा रहता। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, होप यू लाइक इट। जय हिंद।